हाँ, देखिए इधर लिखा है 10 मिनट के बाद छोड़ दो। ऊपर अभी चलेगा वो तो खत्म हो गया on। तो सकेगा। अभी ठीक है? हम लोग को तो हम अभी एक ही पंप चलाएगा, एक ही फीट वाटर पंप एक ही चलाएगा, तो हमको खाली ए ऑन करना है। हाँ? अच्छा, अब इसका 2 नंबर पंप का एक मार्कर है आपके पास? अच्छा ठीक है, मैं कल आके पूरा लिख देगा इधर लिख देगा, तो मार्कर पेन से 1 2 करके लिख